एक किसान के पास बहुत सारी मुर्गियां थी और वे हर दिन बहुत सारे अंडे देती थी। उसी किसान के पास कुछ कबूतर भी थे। वे भी अंडे देते थे, लेकिन उनमें से एक कबूतर ऐसा था जो अंडा नहीं देता था। किसान को यह बात पसंद नहीं आई और उसने उस कबूतर को मारकर भगा दिया। दुखी होकर वह कबूतर मुर्गियों के पास गया और रोते हुए सारी बात बताई। मुर्गी को कबूतर की हालत पर दया आई। उसने उसे अपने घर बुला लिया। अब कबूतर और मुर्गी साथ रहने लगे, अच्छे दोस्त बन गए। और दोस्तों, क्या आपने अभी तक कबूतर और मुर्गी के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया?